One, two, three. और ये भी एक रिक्वेस्टेड वीडियो ही है। ये वीडियो रिक्वेस्ट किया है समझ दौड़ चौधरी। और यहाँ का रूल है कि यहाँ पर एक मार्किंग है, ये फ्लिप जो बॉटल होगा वो मार्किंग के उधर नहीं जाएगा, अगर जाएगा तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। हर बार एक ही पानी पूरी मिलेगा खाने के लिए, एक बार अगर सही हुआ तो फ्लिप द बॉटल। तो चैलेंज शुरू कर रहा है ट्यूटीफाई। या नहीं, यार नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है। या सुधारा नहीं। यस, या फिर से या। ये क्या हो रहा है, ये सही नहीं है। फिर से ठीक है नो। ओ सामने पानी पूरी है, खा भी नहीं सकते। हमारी कब आएगा? फ्लिप तो हो रे बाप। मेरी बारी है ना। ओ फिर से ओ ये क्या हो रहा है? ये हो नहीं जाएगा क्या? जा हम लोग खा लेंगे। या मेरे बारी है रुको। तब मैंने नहीं की। एक बार छोड़। हटो और एक पानी पूरी चाहिए था मुझे। आहिस्ता करना पड़ेगा। भाई टेंशन में आ गए। ठीक है चलो होगा। नहीं होगा, नहीं होगा। नहीं मेरा होगा। ओहो दूसरों के लिए अच्छे सोचो तब होगा। और एक बार है। यह क्या हो रहा है? बाबली जी तो विनर हो गए।
ओह ओह ओफ अरे क्या हो रहा है? ओह क्यूटी भाई प्लेट तो लो, प्लेट तो लो। आएगा सब तो बढ़िया आएगा। उफ गलत गलत। अब किसी का भी नहीं हो रहा है। मेरा होगा नहीं हो रहा है। ये हॉबी जैसा बोलते हैं। रुको रुको जरा रुको। हाँ सबकी बारी आएगी, बोला ना। अच्छा मैं तो अभी भी पानी पी रहा हूँ। अभी भी नहीं आया। ये तो बाबली जी का बोलबाला है। बाबली जी का बोलबाला है। इतना सारा पानी पूरी। नहीं हो रहा है। आहिस्ता करना पड़ेगा। क्या हो रहा है? वो क्या गेम खेल रहा है हमारे साथ? आ थोड़ा थोड़ा जोश लगा के ऐसा। कैसे होगा? जरूर होगा। ओ ये इधर हिल गए। ठीक कर दो। हिल गया है। ठीक कर दो, ठीक कर दो। ठीक है। ये हिला हुआ पिज्जा है। नहीं नहीं होगा तो लोग खा। हटो हटो हटो। इधर आओ। पानी गिरा। या रुको रुको रुको। इधर इधर उसको छोड़ दो, इधर आओ। यहाँ पर पानी गिरा। हाँ नहीं हो। थोड़ा इसमें पानी दे देते। अरे चेक करके रखा है आपने। ऐसे रखो, ऐसे रखो। क्या करिए? अब खाना इधर गिर गया सब। इधर इधर। ओह पानी था। वो तो बोला आपको।
इसमें पानी डाल दूं। ओ ये आस्ता यार यस ओ खुद की गाँव पर छोड़ Oof. Oof. Ooh. क्या नहीं हुआ नहीं हुआ Oh. या यस छोड़ दीजिए, इतना खाना अच्छा नहीं है। मेरे सामने इतना सारा खाना चला जा रहा है। जैसे फेवरेट है पानीपुरी ये या नहीं हो रहा है। और आधा पर गिरा दिया मैंने हाथों से क्या हो रहा है? आज बाबली जी का बोलबाला है। छोड़ो छोड़ो छोड़ो। और तुम्हारे